ठीक है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम आप लोगों को एक ऐसी चीज़ के बारे में बताने जा रहे हैं जिसके लिए अल्लाह ताला ने भी फरमाया है कि इसमें बहुत सारी मर्दों के लिए शिफा है। तो ये है हनी, और ये अफीफ़ा हनी है। हम लोग बहुत शौक़ से खाते हैं और हर घर में होना चाहिए, और हमेशा इस कोशिश में रहते हैं कि हमें असली चीज़ मिले। तो इसके बारे में मुझे पता चला, इसका नाम है अफीफ़ा हनी। अफीफ़ा कहते हैं पाक दामन औरत को। जब इसका नाम मैंने सुना, मेरी बेटी ने बताया, तो मुझे बहुत अच्छा लगा। मैंने कहा फिर तो ये बहुत अच्छा होगा। फिर ये हम तक पहुंच गया है अफीफ़ा हनी। और इससे क्या क्या फ़ायदे हैं, आज हम आपको एक फ़ायदा बताने जा रहे हैं कि देखिए, हमारा मौसम जो है कराची का बहुत जल्दी बदलता रहता है। कभी गर्मी हो गई अचानक, कभी सर्दी हो गई, गला ख़राब हो गया। अब होता यह है कि गला हमारा खुश्क है और हमने ठंडा पानी पी लिया, तो फिर ये गले में थोड़ा सा भारीपन हो जाता है, थोड़ी सी आवाज़ बदल जाती है। तो इसके लिए हम लोग तो पहले आजमाते हैं, फिर हम किसी को बताते हैं। तो हमारे बेटे वगैरह आते हैं, कहते हैं हमें खांसी हो रही है, तो गला थोड़ा सा ख़राब है। हम क्या करते हैं, फिर अदरक हमारे पास अदरक का पेस्ट है। हम क्या करेंगे, ये अदरक का 1 चम्मच पेस्ट लेंगे और 1 चम्मच ये हनी मिलाएंगे। अफीफ़ा हनी है हमारे पास, और माशाल्लाह मैंने चखा है, बहुत अच्छी है। अब ये हम इसको मिलाएंगे। अब ये फौरी फ़ायदा होता है, और हम पहले आजमा लेते हैं, फिर किसी को बताते हैं। बेटे आते हैं, हमें थोड़ा सा गला ख़राब है, हम फ़ौरन क्या करते हैं, हमारे घर में हर चीज़ मौजूद होती है बावर्ची खाने में हमारे, और हमने ये अदरक का पेस्ट लिया और ये हनी लिया, और इसको मिला के हम बेटों को देते हैं। कहते हैं कि बेटा इसको ज़रा सा उंगली से चाटो। तो थोड़ी देर के बाद पता चलता है कि गला जो बिल्कुल खुल गया है, गला साफ़ हो गया है, भारीपन ख़त्म हो गया है। और हम बता रहे हैं आपको कि आप ज़रूर मंगाइए और अपने घर में रखिए। हर वक्त होना चाहिए शहद, और अच्छा शहद अगर मिल जाए तो ये खुशनसीबी है हमारी।